मिठू, फोटो क्लिक कैसे करते हैं बेटा? फोटो क्लिक कैसे करते हैं बताओ? ये तो फोन का लॉक खोलते हैं ऐसे। फोटो कैसे क्लिक करते हैं? ऐसे करते हैं। और फोन का लॉक कैसे खोलते हैं? बताओ ना, मम्मा का फोन का लॉक कैसे खुलता है? ऐसे खुलता है। नहीं बेटा, ऐसे तो मैसेज सेंड होता है, ऐसे खुलता है, ऐसे तो फोटो खिंचाता है। मिठू, अच्छा मैं शुरू हो गया तुम। अपना मन का जो होगा वो करेगा नहीं। मम्मा एक चीज पूछ रही है, नहीं कि बता दे। हाँ, ऐसे फोन का लॉक खोलते हैं, ठीक है। और फोटो कैसे क्लिक करते हैं? फोटो कैसे क्लिक करते हैं? भूल गया? ऐसे करते हैं। गुड बॉय, गुड बॉय। हाँ।